जब शरीर को तुरंत ऊर्जा देने की बात आती है तो अधिकांश लोग केला खाने की सलाह देते हैं। लेकिन केला केवल ऊर्जा ही नहीं देता, बल्कि ये सेहत से जुड़े कई अन्य लाभ भी पहुंचाता है। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है जो पाचन क्रिया को सुधारता है। केले में मौजूद पोटेशियम ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है। इसके अलावा केला मूड को भी बेहतर बनाता है और तनाव को कम करने में सहायक होता है। यह त्वचा को नमी प्रदान करता है और बालों को मुलायम व चमकदार बनाता है। गर्भवती महिलाओं के लिए भी केला बेहद लाभकारी माना जाता है, क्योंकि ये भ्रूण के विकास में सहायता करता है।